मात्र 2 मिनट रुकने के बाद हमारी ट्रेन रुड़की से रवाना हो चुकी है। और यार चाय वाला इतना दूर था यार, मैं चाय तक पहुंच ही नहीं पाया। अब लगता है सीधा हरिद्वार पहुंच के ही चाय पीनी पड़ेगी। बाकी आप मौसम का लुत्फ़ उठाएं, ज़बरदस्त मौसम, चारों तरफ कोहरा ही कोहरा। ये देखिए आप, पीछे का कुछ भी नज़र नहीं आएगा आपको। यार पहाड़ी इलाकों में एक ठंड की प्रॉब्लम भी बहुत रहती है यार। हमारे राजस्थान में इतना इशू नहीं है इन कोहरों का और इनका सारा, लेकिन पहाड़ी इलाकों में ये सारी चीज़ें रहती है। ओह माय गॉड।